सबसे पहले आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। मेरा नाम है सचिन बर्तवाल और देवभूमि उत्तराखंड की इन हसीन और बरसती हुई वादियों में एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का। वो पीछे हमारे गांव दिख रहा है, ये दिख रहा है हमारा गांव पीछे। और मैं आज जा रहा हूँ खोंचा। तो खोंचा क्यों जा रहा हूँ, दोस्त है और उसकी दीदी की आज वहाँ पे शादी। तो रात में मुझे अभी कैलाश और अमित भाई भी मिलेंगे। फिलहाल घर से निकल चुका हूँ मैं और 1-1.5 घंटे बाद मैं खोंचा भी पहुँच जाऊँगा। सुबह से आज बारिश हो रही है और ऐसा लग रहा है जैसा आज पहाड़ों में बर्फबारी होगी। ऊपर वो पहाड़ियाँ दिख रही है, वहाँ तो बर्फबारी हो रही है। चला पिछने चला अगने चला पिछने चला अगने चला नाचा चमा छम